हेलो दोस्तों, मैं राजू कृतिका आर से। दोस्तों, मैंने इससे थोड़ी देर पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने एक मैट्रिक्स पंप के बारे में आप लोगों को बताया है। यहाँ पर मेरे पास में एक उससे भी बेहतरीन क्वालिटी में पंप है, बेस्ट क्वालिटी ये भी है। इसको कहते हैं कैम्फ्लो K48 DC वोल्टेज में ही चलता है और इसका नाम है कैम्फ्लो। ये और पंपों से काफ़ी बेटर क्वालिटी है। इसकी लाइफ लॉन्ग है। ये अप्रोक्सीमेटली एक बार लगाने के बाद में करीब 5 या 6 साल तक आराम से चलता है। और जैसे कि आप देख रहे होंगे, यहाँ पे मेड इन चाइना का स्टिकर भी लगा हुआ है। ये मैन्युफैक्चरिंग बाय चाइना से है। काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी है इसकी। ये प्योर कॉपर में आता है और इसका जो हेड है ये भी बहुत अच्छा है और ये रिपेयरेबल भी है। सबसे बड़ी बात ये रिपेयरेबल है। अगर इसमें कुछ भी हो जाता है तो आप A to Z पार्ट इसके रिपेयर कर सकते हैं। इसका हेड चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख भी रहे होंगे, इसका हेड एक बार ऑलरेडी रिपेयर हो चुका है। ये हेड मुझे लगता है किसी ने लगाया है, एक्सचेंज किया हुआ है, क्योंकि ये जो इसका स्टिकर है ये छूटा हुआ है। ये प्रॉपर लगा हुआ नहीं है, ये छूटा हुआ है। और ये मेटल भी इसका यहाँ से अलग है और यहाँ से अलग है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मैं एक RO रिपेयर कर रहा था, तो मैंने सोचा कि दोस्तों को इस वाले पंप के बारे में बता दूं। ये 48 वोल्टेज में आता है और 24 वोल्टेज में आता है। 24 वोल्टेज में ज़्यादातर डुप्लीकेट मिलता है, तो आप 48 वोल्टेज भी इस पंप को 24 वोल्ट के SMPS से चला सकते हो। अगर ये 48 वोल्टेज ही इसको पूरे मिले तो ये बहुत अच्छा वर्क करता है। इससे आपके पार्ट्स की, RO के पार्ट्स की, मेमोरी वगैरह की भी लाइफ काफ़ी बढ़ जाती है। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मेरे चैनल को लाइक करिए और आगे मैं आपको और भी अच्छी वीडियोस भेजता रहूँगा।